सत्तेत आलेत आणि तुम्हाला जर मुख्यमंत्री पदाचा ऑफर आला तुमचा काय मी ही पद बरेच वेळा आली आणि बरेच वेळा नाकारली मला असं तर रस्त्यावरती जगणं हे मला आवडत त्या कैदीमध्ये जगणं मला आवडत म्हणजे ऑफर आली तर ठोकरी वाटत इथं अगोदर अगोदर पासून ठोक्र होत आलं आता थोडी

त्याच्या बाहेर नाहीये एनसीपी पार्टी तर मर्यादित आहे की सिम्बॉल आणि पार्टी ही असर आणि शरद पवारनजी जो मास जायचा होता तो गेला आणि जो मास शरद पवारांबरोबर राहायचा होता तो शरद पवारनबरोबर आहे त्याच्यामध्ये ती क्लॅरिटी सगळ्यांनाच आहे बाळासाहेब तो व्यवहारिक बात या ठिकाणी एक पक्ष पाळलं पाहिजे असं मला वाटतंय ते म्हणजे कुठलाही इश्यू न करता एकत्र राहिलं पाहिजे एवढं फक्त त्यांनी पाळा

तो है पूछो देश में जो है कपास और टेक्सटाइल की इंडस्ट्री जो है ये करीब करीब एक लाख बीस हजार करोड़ फॉरेन एक्सचेंज सरकार को मिलता है और लगभग लगभग साठ लाख लोग जो है वो कपास की इंडस्ट्री पर डिपेंड है अपना परिवार चलाने के लिए लेकिन केंद्र और राज्य सरकार दोनों जो है कपास को जितना तवज्जो देना चाहिए उतना तवज्जो नहीं दे रही जितना महत्व देना चाहिए उतना महत्व सरकार नहीं दे रही और ये है पिछले पांच साल के हेक्टर में कपास की कितनी लागत हुई अगर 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 हम लोग इसको देखे तो पांच या छः परसेंट से कपास की लागत जो है वो कम हो चुकी है और किसान जो है वो तो कपास के बजाय दूसरे क्रॉप के ऊपर मोड़ रहा है जो मैं समझता हूँ कि भारत सरकार के लिए चिंता की बात वहां पर होनी चाहिए थर्टी परसेंट फॉरन एक्सचेंज अर्निंग जो है वो कपास से आता है और इसलिए जिस तरह डायमंड इंडस्ट्री को जो है सरकार प्रोटेक्शन देती है उसी तरह से मैं ये कहूंगा कि संविधानिक सरकार की जिम्मेदारी है कि वो कपास को प्रोटेक्शन दे और इस वजह से हम लोग यह कह रहे हैं कि भैया प्राइस सेक्टर जो है वो केंद्र सरकार फिक्स करेगी मिनिमम सपोर्ट प्राइस लेकिन हम लोग ये प्रपोज कर रहे हैं कि 500 प्रति क्विंटल जो है वो किसानों को बोनस के रूप में देना चाहिए महाराष्ट्र की ही बात करू हम लोग तो बारह लाख क्विंटल जो है कपास तो उत्पादित होता है पाँच सौ रुपए पर क्विंटल के हिसाब से साढ़े छह हजार जो है वो सरकार पर अतिरिक्त बोझा होगा ऐसा मैं मानता हूँ और साथ ही साथ जो कॉटन पिकर है लेबरर है किसान जो है उतना मुआवजा ना देने की वजह से कॉटन पिकिंग जो है वो सत्तर परसेंट ही होता है और तीस परसेंट वेस्ट जा रहा है ऐसी परिस्थिति है ऐसे हालत में हम लोग ये कह रहे हैं कि सेंट्रल की नरेगा नर्य, की स्कीम है एम की स्कीम है और महाराष्ट्र में ईजीएस की स्कीम है महाराष्ट्र स्टेट अगर ईजीएस की स्कीम से अगर पांच रुपया जो है वो पिकिंग के हिसाब से अगर काश्ता को देता है तो मैं समझता हूं कि ये जो थर्टी परसेंट वेश जा रहा है इसको हम लोग रोका सकते हैं और एक नई इंडस्ट्री यहाँ पे शुरुआत हो सकती मैं अगर कपास की अंतरराष्ट्रीय बात करूं तो एक नंबर पर चाइना है दूसरे नंबर पर अमेरिका है तीसरे नंबर पर भारत है ऐसी परिस्थिति है लेकिन चाइना और भारत में काफी बड़ा अंतर है ऐसी परिस्थिति है दुनिया जो है चाइना का जो फाइनेंशियल क्लाउड बन चुका है और फाइनेंशियल क्लाउड की वजह से उनका दूसरा डिपार्टमेंट भी जो एक्सरसाइज कर रहा है उसे छुटकारा चाह रहे हैं और इसलिए कॉटन परचेस जो है कॉटन के जो फिनिश प्रोडक्ट जो है वो चाइना से ना लेते हुए अगली जगह अलग अगला, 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 अगला मार्केट ढूंढने की उनकी कोशिश है सरकार अगर कपास को सपोर्ट करती है तो मैं ये समझता हूँ कि जो 60 लाख डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट है वो पाँच साल में एक करोड़ बीस लाख वहाँ पर हो सकते हैं और ये जो अर्निंग है एक लाख बीस हजार करोड़ जो है वो दो लाख करोड़ तक हो सकती है क्योंकि ये इंटरनेशनल नेशंस जो है उनकी मंशा है कि हमको चाइना से मार्केट शिफ्ट करना है मैं समझता हूँ कि सरकार ने इसका विकास करना चाहिए और सरकार के सामने हमने प्रपोजल रखा है अगर सरकार इस प्रपोजल को नहीं स्वीकारती है तो हम अगर सरकार में आए तो इस प्रपोजल को लागू करेंगे और कपास की जो इंडस्ट्री है इसको प्रोटेक्ट करेंगे यह हम लोग ऐलान करते हैं उत्तराखंड में सिविल कोड लागू किया गया है पूरे देश में बीजेपी से लागू करने वाली आप किस तरह से देखते हैं ये अच्छा है या बुरा है, आर्टिकल 25 26, आपको देती है। और रिलीजियसली आप अपने अपनी लाइफ गुजार सकते हो कंडीशन सिर्फ एक ही है कि वो किसी भी फंडामेंटल राइट right से कॉन्फ्लिक्ट ना हो ऐसी एक परिस्थिति है ये अगर कॉमन सिविल कोड लाते हैं तो मेरे ख्याल से उसका प्रारूप देखना होगा कि उसका प्रारूप क्या है अगर सरकार अगर ये कहना चाहते हो कि सरकार कॉमन सिविल कोड थोप सकती है तो इनको पूरा संविधान जब तक बदलते नहीं तब तक ये थोप नहीं सकते सिर्फ ये होगा कि आपको शीज़, आपके पर्सनल लॉ है शायद पर्सनल लॉ उसके मुताबिक आपको जिंदगी गुजारना है या ये कॉमन सिविल कोड के मुताबिक आपको जिंदगी गुजारना है तो ये दोनों इशू जो है मैं समझता हूँ क्लैरिटी है लोगों में अभी पहला था नहीं लेकिन अभी लोगों में क्लैरिटी है जिनको कॉमन सिविल कोड मानना है वो कॉमन सिविल कोड मानेंगे जिनको कॉमन सिविल कोड मानना नहीं है वो अपने पर्सनल लॉ के मुताबिक यहाँ पर चलेगा और मैंने जैसे कहा कि ये अधिकार जो है आर्टिकल 25 और 26 के माध्यम से जो है वो सरकार वो हर इंसान को यहाँ पर अधिकार दिया हुआ है सर के रिजर्वेशन में क्लासिफिकेशन होना चाहिए इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग चल रही है इसके ऊपर आपके पक्ष का और आपका क्या कहना है देखिए इसमें क्लासिफिकेशन किस क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन जो है इस क्लासिफिकेशन की है इस की ज़रूरत ऐसा मैं मानता लेकिन इस क्लासिफिकेशन का मुद्दा क्या है? जो सबकास्ट है उसके मुताबिक मतलब जो चंद्रबाबू नायडू के वक्त हुआ था वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था क्योंकि सबकास्ट जो है उसके आधार पर हुआ है लेकिन दूसरा और कोई आधार हो यह मेरे ख्याल से सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को कहना चाहिए कि वे आप नए आधार हमारे सामने ले आए या आप किस तरह से इसको करना चाह रहे और फिर उसको संविधानिक तौर से जांच करनी चाहिए कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि जात विरहीन सोसाइटी बनाना ये संविधान का मूल सिद्धांत है और ये मूल सिद्धांत को आप अगर कहोगे कि नियम सबका सुप्रीम कोर्ट मान्य करती है और उस पर कानून बनाती है तो ये जजमेंट पूरा संविधान के खिलाफ है अजीत पवार को एनसीपी पार्टी भेज दी गई है चुनाव आयोग ने जो फैसला दिया किसे कितना सहमत है कितना सही मानते से आप देखिए मैं इस बात से पूरी तरह से कि उद्धव ठाकरे ने भी और एनसी ने एनसीपी ने भी वो जो सेक्शन 15 ऑफ द सिंबल्स डिस्ट्रीब्यूशन एक्ट है 1967 उसकी वैधता जो है कोर्ट के सामने ले आनी चाहिए वो जब तक नहीं आते तब तक एक सुप्रीम कोर्ट का पुराना निर्णय है इंदिरा गांधी के वक्त शादी काली वर्सेस कांग्रेस पार्टी जिसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन मतलब उस वक्त जो है पॉलिटिकल नहीं थी ये जो पॉलिटिकल पार्टी रजिस्ट्रेशन करने का जो लॉस है वो 87, एटी नाइन में आ गया है और उसके बाद फिर रजिस्ट्रेशन हुआ है पहला जो था वो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो किसी के यहाँ रजिस्टर्ड नहीं होती थी इलेक्शन कमीशन कहते तुम्हारा नाम यहाँ पर रजिस्टर्ड करो और इसलिए साथी कानी के जजमेंट में यह कहा कि इस पर कोई कानून नहीं है इसलिए इलेक्शन कमीशन ही इसको देखे वही एक निर्णय है कि जिस पर शिवसेना का भी निर्णय पर आधार है और एन के निर्णय पर आधार है जब पार्लियामेंट ने कहा है कि भैया पॉलिटिकल पार्टी पार्टियाँ रजिस्टर करो और उसमें अगर झगड़े होते हैं तो वो सिविल झगड़े होते हैं और वो सिविल झगड़े अगर हो गए तो सिविल कोर्ट को अधिकार है इलेक्शन को तो नहीं सीधी सीधी बात है नीतीश कुमार आज इंडिया उसका कोई हिस्सा नहीं था इसलिए मैं उसका कोई जवाब कि मायावती जल्दी एनडीए में शामिल हो सकती है सीट को लेकर बातचीत भी चल रही है मुझे जानकारी

है बोल काँग काँग मदे मी तुम्हाला असा आम्ही त्याच्यामधला असणारा जे नाही आहे शेतकरी संघटना काय मागते काय मागत नाही याच्यामध्ये मी जात नाही परंतु आजच्या स्थितीमध्ये सस्टेनेबल करण्यासाठी ज्याची गरज आहे ती आम्ही असणार केलंय राहिला कापसाच्या प्राइसचा प्रश्न जो आहे तो प्राइसचा प्रश्न आम्ही सत्तेवरती आल्यानंतर सोडवणार प्राईसच्या व्यतिरिक्त शेतकऱ्याला काय द्यायचं जे आहे त्याची आम्ही मांडणी केलेली आहे सोयाबीन आम्ही आम्ही सरळ म्हणतो की तुम्ही आम्हाला सत्ता द्या आणि ह्याच सगळं न्यायाचे बदलून देऊ तुम्हाला तुम्ही आमचा असं ट्रेडरचं गवर्नमेंट राहणार नाही कॉटनच्या कापसाला जास्त महत्व होत भारताचा पण कॉटनचा कापसाचा हा मुद्दा महाविकास आघाडीची तुमची जी बैठक आहे त्याच्यामध्ये तुम्ही मांडलेला आहे तर सगळ्या पक्षांचं एकमत झालंय का या मुद्द्यावरती की निवडणुकांना समोर जाताना हा मुद्दा समोर घेऊन जातो आणि सत्तेमध्ये आल्यानंतर कापसाला भाव द्यायचा ते म्हणून मी मी जे आग्रह धरला होता त्या पहिल्या बैठकीमध्ये वंचितच्या वतीने किंवा आम्ही नुसतं शीट शेअरिंग आणि मोदी हटवा याच्यामधला आमचा असणारा इंटरेस्ट कमी आहे इथे आपला असणारा मसुदा जर रेडी असेल आणि तो आपण करणार असू तर मग मोदींना हटवण्याचा आणि आपलं सरकार आणण्याची ही चर्चा होऊ शकते त्याच्यामुळे पहिल्यांदा पहिल्यांदा जे आहे ते आपला मिनिमम कशा कशावरती अंडरस्टँडिंग होतंय